स्केप के ऐसे ग्रीन से करेंगे लेदर के साथ। देखिए अब ये और ज़्यादा अच्छा हो गया, डार्क हो गया। वो नीचे थोड़ा पहले हो गया है। अब वो कीमत नहीं है। ये क्या है? इसकी फॉर्मेट बढ़ाएंगे। नहीं नहीं, सही है, सही है। पास करो। नहीं नहीं, सही है। इंजीनियर लिखा, अदील तो लिखा ही नहीं। वो अपने हिसाब से काम करेगी, पूरा काम करेगी। वो ग्लोर खोल दे। ग्लोर खोलना लाजमी है ना, क्योंकि इसमें जो लेंसेज लगे हुए ना उस पर धुआं आ जाता है, तो वो मसला होता है कटिंग के दौरान। जो आप टास्क देंगे हो सकता है ये आगे पीछे चले, लेकिन काम पूरा करेगी अपना। अच्छा, ये अपनी मर्जी से अपने हिसाब से चलती है। ऐसा नहीं जो मैंने लिखा वो मैंने बनाया। उसमें फिर वो हमें लेयर बना के सेट करना पड़ता है, वो फिर ज़्यादा वो एक लेंथी काम हो जाएगा। अच्छा, ये आखिर में छोड़ दिया इसने, वो बिल्कुल आखिर में लेके जाएगा क्या? करेगा शायद।